बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों के एच कंप्यूटर्स में आपको खुशामदीद कहता हूं दोस्तों। आज मेरे पास डेल इंस्पायरॉन लैपटॉप है और इस लैपटॉप का जो डीसी जैक है वो डैमेज हो चुका है और उसकी वजह से हम लैपटॉप को ना तो डीसी पर चला सकते हैं और ना ही इसको चार्ज कर सकते हैं। तो इस डीसी जैक के अंदर जो प्रॉब्लम है सबसे पहले वो आप गौर से देख लें ताकि आपको समझ आ जाए कि ये प्रॉब्लम क्या है और इसको हमने कैसे ठीक करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने कैमरा ज़ूम किया है तो अंदर आपको जो ये डीसी जैक है लैपटॉप का जिसको चार्जिंग पोर्ट भी कहते हैं ये डैमेज हो चुकी है मुकम्मल तौर पर। और इसके 3 पॉइंट्स होते हैं जिसमें माइनस, प्लस पॉइंट और उसके अलावा आईडी का दरमियान में जो सेंटर पिन जिसको कहते हैं वो पॉइंट भी तो मुकम्मल डैमेज हो चुका है। ये दोस्तों हमारे पास रिप्लेसमेंट पार्ट है। यहाँ पर हमने फिट करना है, ये डीसी जैक है या आप इसको चार्जिंग पोर्ट बोल सकते हैं और इसको हमने रिप्लेस करना है। इस वीडियो के अंदर इंतहाई आसान तरीके से और बिल्कुल सादा अंदाज में मैंने इस वीडियो के अंदर जैक को रिप्लेस करने का तरीका बताया है और साथ में मैं डायग्राम भी मेंशन कर दूंगा ताकि आप आसानी के साथ कलर कोडिंग देखकर और वोल्टेज का जो सारा डायग्राम है वो देखकर आप इसको खुद रिप्लेस कर सकें। आपसे गुजारिश है अगर सॉल्यूशन अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। दोस्तों आपने करना ये है कि एक तो सबसे पहले आपने जो इस मॉडल के मुतल्लिक या इस तरह के मॉडल्स में लगने वाला कंपेटेबल डीसी जैक या डीसी जैक पोर्ट आपने लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने इसका बैक कवर है उसको आपने ओपन करना है, तमाम स्क्रूज को आप रिमूव करें और उसके बाद इसका बैक कवर खुल जाएगा। तो साथ ही जैसे ही आप इसका बैक कवर रिमूव करेंगे तो आसानी के साथ दोस्तों ये डीसी जैक का बाहर आ जाएगा और इसको आप आसानी के साथ वायरिंग चेक करके रिप्लेस कर सकते हैं। मुकम्मल वीडियो आप देखेंगे तो आपको सॉल्यूशन भी समझ में आ जाएगा और इसका जो प्रॉब्लम है वो भी समझ में आ जाएगा।